चले जाओ यहाँ से। क्यों? यहाँ रहोगी तो मैं खुद को संभाल नहीं पाऊंगी। लेकिन क्यों? क्योंकि मेरी शादी पहले से ही किसी और के साथ तय हो चुकी है। वही तो पूछ रहा हूँ, क्यों? वो इसलिए क्योंकि मेरे मम्मी पापा की आखिरी इच्छा थी रैम्बो। ये उनकी आखिरी इच्छा है, इसलिए ये मेरी भी आखिरी इच्छा है, जिसे मैं किसी भी हाल में पूरा करूंगी। उन्हें तो मैं पहले ही मार चुकी हूँ, अब उनकी इच्छाओं का गला नहीं घोटना चाहती। मैं तुम्हारे हाथ जोड़ती हूँ, प्लीज चले जाओ।